तुम अपने डिसीजन खुद लेते हो। लगता है ना तुम लॉजिकल हो, पर सच ये है तुम इरेशनल हो। ये है लॉ नंबर 1, लॉ ऑफ इरेशनैलिटी। हर इंसान अपने इमोशन से कंट्रोल होता है, गुस्सा, फियर, जेलेसी, और फिर कहता है मैं तो सोच समझ के कर रहा हूं। तुम किसी बंदे को सोशल मीडिया पे देखते हो, उसकी लाइफ परफेक्ट लगती है और बिना सोचे समझे तुम खुद को लूजर समझते हो। ये इरेशनल बिहेवियर है। जब तुम ऑब्जर्व करना सीख जाते हो, रिएक्शन को डिले करते हो और इमोशंस को समझकर एक्ट करते हो, तब तुम ट्रूली पावरफुल बन जाते हो। अगर तुम अपने इमोशंस को नहीं समझोगे तो कोई और उनसे खेलता रहेगा।